हम सभी ने अपनी ज़िंदगी में च्युइंगम तो खाई ही होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं च्युइंगम खाते समय प्याज काटने से आपकी आंखों में आंसू नहीं आते, क्योंकि च्युइंगम खाते समय हम अपनी नाक की बजाय मुंह से सांस लेते हैं। इसीलिए प्याज की गंध से होने वाली जलन हमारी लैक्रिमल ग्रंथि तक नहीं पहुंच पाती, जिससे हमें आंसू नहीं आते हैं। और क्या आप जानते हैं कि च्युइंगम खाने से हमारा कॉन्सेंट्रेशन लेवल और मेमोरी बूस्ट होती है। च्युइंगम खाते समय यदि आप पढ़ाई करेंगे तो आप चीज़ों को ज़्यादा जल्दी याद कर पाएंगे। और यदि ट्रैवल करते समय आपको वॉमिटिंग सेंसेशन होती है तो च्युइंगम खाने से आपको उल्टियाँ नहीं होंगी। और यदि आपको कभी चिप्स या कुरकुरे खाने का मन करे तो उस समय च्युइंगम खाने से आपकी भूख भी कम हो जाएगी और आप जंक फूड से भी बच जाएंगे। दोस्तों, आपको ये फैक्ट जान के कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही मज़ेदार फैक्ट की वीडियोस बनाते